यह कहानी है एक बूढ़े मजबूर पिता की है। एक गांव में एक आदमी रहता था जो बहुत बूढ़ा हो चुका था, जिस वजह से उसे कम दिखाई देता और बहुत कमजोर हो गया था। इसलिए अपनी बची कुछ जिंदगी अपने बेटे के साथ बिता सके, इसलिए शहर में रह रहे उसके बेटे के घर रहने चला गया। बेटा एक शहर के छोटे से मकान में रहता था। मकान तो उसका छोटा था, लेकिन उसके अंदर जो चीजें थी वह बहुत महंगी थी। उस मकान में बेटा और उसकी पत्नी और उनका 5 साल का बच्चा, छोटा सा परिवार साथ मिलकर रहता था। बूढ़े पिता के आने से उनके परिवार का एक सदस्य और बढ़ गया। यह पूरा परिवार रोज सुबह शाम डाइनिंग टेबल पर साथ में खाना खाया करता था। बूढ़ा पिता अपनी कमजोरी के चलते हमेशा खाने की चीजें नीचे गिराता और कई बार कांच के बर्तन भी टूट जाया करते थे। कुछ दिनों तक तो बहू और बेटे ने सब सहन किया, लेकिन बाद में वे दोनों बूढ़े की ऐसी हरकत से चिढ़ने लगे। एक दिन बेटे ने कहा, ऐसा कब तक चलेगा, हमें कुछ करना पड़ेगा। उस पत्नी भी इस बात से सहमत हुई। अगले दिन बेटा कहीं से एक पुराना मैच लेकर आया और घर के एक कोने में उसे लगा दिया और अपने पिता से कहा कि आप यहीं बैठकर खाना खा लिया कीजिए। उन्होंने एक लकड़ी का बर्तन भी बनाया जिसमें वे अपने बूढ़े बाप को खाना देने लगे। अपने कांच की कीमत बर्तन बचाने के लिए अपने बूढ़े बाप को लकड़ी के बर्तन में खाना देने लगे। उन्हें जरा भी शर्म नहीं आई। उस दिन जब पत्नी डाइनिंग टेबल पर बैठकर खाना खा रही थी, जब उनका बच्चा जमीन पर बैठकर कुछ कर रहा था, उन दोनों ने बच्चे के हाथ में लकड़ी का टुकड़ा देखा, लेकिन उन्हें कुछ समझ में नहीं आया कि बच्चा लकड़ी के टुकड़े के साथ क्या कर रहा है। जब बच्चे के माता पिता ने पूछा कि बेटा आओ खाना खा लो, तुम नीचे बैठकर क्या कर रहे हो, तब बच्चे ने भोलेपन से कहा, अरे मम्मी पापा, मैं आप दोनों के लिए लकड़ी का बर्तन बना रहा हूँ ताकि आप दोनों लोगों को जब आप पूरे बूढ़े हो जाओ तो दिन में खाना दे सकूं। अपने नादान बेटे द्वारा दी गई यह सहज बात दोनों के दिल में तीर की तरह उतर गई। दोनों एक दूसरे का चेहरा निहारने लगे। बिना कुछ कहे दोनों की आंखों में पानी आ गया और उन्होंने भविष्य की किताब अपने आप के सामने खुलती हुई नजर आई। उन्हें समझने में ज्यादा देर नहीं लगी कि अब उनके आगे क्या करना पड़ेगा। अगले दिन कमरे कोने से वह पुराना मेज हट गया और वह बूढ़ा पिता और बाकी का परिवार साथ मिलकर फिर से